फिर स्वागत है एक रील वीडियो में। और देख सकते हैं ये स्प्लेंडर प्लस BS6 बाइक है और इस बाइक को स्टार्ट करने पर आवाज़ आ रहा है इंजन से। ठीक है, आपको सबसे पहले साउंड सुनाते क्या चीज़ का आवाज़ है। ठीक है, देखिए बाइक कितना चला है, 11,664 किलोमीटर बाइक चला। ठीक है, बाइक को स्टार्ट करते आपको साउंड सुनाते हैं। देखिए साउंड किस तरह से आवाज़ कर रहा है। देखिए देख लिए इंजन में से खड़खड़ाने का आवाज़ आ रहा है। हमको लग रहा है इसमें जो प्रॉब्लम होगा या मैग्नेट का नॉट खुला होगा या चाहे सेल्फ का चेन टूट गया होगा या चाहे वन वेव टूट गया होगा। ठीक है, फाइनली मैग्नेट कवर खोल के आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है। आप लोग वीडियो में बने रहे। फाइनली हमने मैग्नेट वाला कवर के ओपन कर दिए हैं और यहाँ से देखिए हमको प्रॉब्लम क्या मिला। देखिए ये नॉट जो है ये खुल गया है। ठीक है, मैग्नेट देखते हैं, इसका लॉक जो होता है ये चेक करते हैं। एक मैग्नेट जो ख़राब हो गया था BS6 स्प्लेंडर में हमने चेंज किया है, इसको भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो लॉक जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये लॉक जो है से मैग्नेट के जो बीच में जो लॉक लगा रहता है ये कट गया है। ठीक है, तो फाइनली एक बार हम लगा के चेक करते हैं, नॉट टाइट करके चेक करते हैं। अगर मैग्नेट इस बार खुल जाएगा तो हम मैग्नेट जो है से नया डालेंगे। इसका प्राइस जो आपको मिलेगा जेनुअन 940 रुपये के आसपास आ जाएगा। ठीक है, ये मैग्नेट कटोरा। ठीक है, हम इसको यही वाला लगा के नॉट को फुल्ली टाइट करके आप देखते हैं कि ये खुलता है या नहीं। तो फाइनली जो हम इसको टाइट कर दिए। ठीक है, कवर लगा के बाइक को स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं ये चल पाता है या नहीं तो कटोरा का नया डालेंगे। फाइनली ये बाइक जो है से फिटिंग हो गया है और हम इस बाइक को स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाते हैं। देखिए अच्छा लगा हमारा वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।